लाइफ में एक सेगमेंट ये भी होता है कि हम प्रेम की स्थिति में जब आगे बढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं हम किसी के प्रेम में इतने खो जाते हैं कि जो कहते हैं ना कि बेहद इश्क, जब किसी चीज़ की हद नहीं रह जाती, जब सब बेहद हो जाता है और जब चीज़ें बेहद होती हैं, सीमाएं टूट जाती हैं, तो कहते हैं ना दर्द हद से गुजरने के बाद दवा बन जाता है। और बेहद इश्क भी शायद कुछ इस तरह का ही होता है कि फिर ना आपकी शिकायतें होती हैं, फिर ना आपके आंसू निकलते हैं, फिर ना आपकी बातें होती हैं, ना मुलाकातें होती हैं, ना कुछ और, बस होता है बेहद इश्क। एक ऐसा इश्क जिसकी ज़ुबान नहीं होती, एक ऐसा इश्क जिसमें बात नहीं होती, एक ऐसा इश्क जिसमें तड़प तो है लेकिन मुलाकात नहीं होती, एक ऐसा इश्क जो सामने वाले को तकलीफ़ हो और एहसास आपको होता है, एक ऐसा इश्क जब आप सुबह उठकर याद कर लो और वहाँ से एक मैसेज आ जाए, एक ऐसा इश्क जहाँ बस प्यार होता है। ये दुनिया भर के रिश्ते उस इश्क के आगे सब फीके होते हैं, उस इश्क के आगे कुछ नहीं होता, उस मोहब्बत से बढ़ के कुछ नहीं होता। उसके जैसे हज़ारों हों पर हज़ारों वो सिर्फ एक होता है, सिर्फ एक ऐसा इश्क जिसको भरने के लिए अगर सारा समुंदर आ जाए तो वो सिर्फ वो नदी ही चाहिए, सिर्फ वो नदी चाहिए जो उसकी प्यास बुझा सके, एक ऐसा इश्क। तो आइए शुरू करते हैं। इस कविता का जो टाइटल है बेहद इश्क, तो इस कविता को आप आखिरी तक सुनिएगा क्योंकि इसकी सबसे खूबसूरत लाइन और इस कविता की सबसे ज़्यादा खूबसूरती आखिरी लाइनों में निकल कर आती है। और मैं कोशिश करूंगा कि जिस फील में मैंने इसे लिखा है, जिस भाव में मैंने इसे लिखा है और जिस को याद कर लिखा है, मैं उसको आपके सामने खड़ा कर सकूं, ला सकूं और दिखा सकूं। बेहद इश्क। तो आइए शुरू करते हैं। आंसू बचे कहाँ हैं छिपाने के लिए, लौट आओ ना तुम मुझे रुलाने के लिए। आंसू बचे कहाँ हैं छिपाने के लिए। रिश्ता तुम्हारा मेरा कुछ भी तो नहीं जमाने के लिए, हाँ फिर भी बहुत कुछ है, हाँ फिर भी बहुत कुछ है ज़माने से छुपाने के लिए। जिक्र तेरा यूं ही तो नहीं होता गीतों में मेरे, जिक्र तेरा यूं ही तो नहीं होता गीतों में मेरे, है बहुत कुछ मेरे हमराज तुम्हें बताने के लिए। आंसू बचे कहाँ हैं छिपाने के लिए, चले आओ ना तुम रुलाने के लिए। रोज़ ही एक घटना होती है, घटना ही कहेंगे, ऐसा कभी नहीं होता कि जिस दिन तुम्हारी याद साथ नहीं होती। मेरी लाइफ में आकर जो तुमने हर दिन, हर मिनट, हर घंटा, हर सुबह, हर रात, हर शाम जो तुमने अपनी यादों से भर दी है, अपनी बातों से भर दी, अब वो कहीं नहीं जाती। मेरी सुबह आज भी उसी के साथ होती है, मेरी रात आज भी उसी के साथ होती है। इसी बात को देखिए, मैंने इसी बात को इस कविता में समझाने की कोशिश की है कि कुछ लफ्ज़ रोज़ चुन लेता हूँ, कुछ लफ्ज़ रोज़ चुन लेता हूँ, एक नया दर्द बुन लेता हूँ। आ भी जाओ ना कि दरिया बह निकला है तुम में समझ आने के लिए। कुछ लफ्ज़ रोज़ चुन लेता हूँ, एक नया दर्द बुन लेता हूँ। आ भी जाओ ना तुम कि दरिया बह निकला है तुम में समझ आने के लिए। आंसू बचे कहाँ हैं छिपाने के लिए। और मुझे पता है कि शायद मेरी हज़ारों कोशिशों के बाद भी तुम पर कोई असर ना हो। मुझे पता है कि अगर मैं ये कोशिशें करता भी रहूं तो शायद ही तुम आओ, लेकिन फिर भी मैं ये कोशिश करता हूँ। जाने क्यों? कि कहीं ना कहीं मुझे उम्मीद है कि तुम आओगे। तो
और अगर तुम नहीं आते हो तो फिर यही है कि आखिरी रास्ता वही बचता है कि या तो तुम नहीं या तो मैं नहीं, या तो तुम आओगे या सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो आगे की लाइनें इस पर है कि जिद है अगर मुझे मिटाने की तो बेशक दूरियां रखो, जिद है अगर मुझे मिटाने की तो बेशक दूरियां रखो, हर बात की तरह अब भी मजबूरियां रखो, हर बार की तरह अब भी मजबूरियां रखो, हम जो गुजर गए तो क्या गुजर जाएगा, हम जो गुजर गए तो क्या गुजर जाएगा, वजह दे जाएंगे तुम्हें मुस्कुराने के लिए, आंसू बच्चे कहाँ छिपाने के लिए। और इस कविता की आखिरी 4 लाइनें जो मैंने शुरुआत में आपसे कही थी कि शुरुआत में कहा था कि सारी कविता का सार इसमें ही है, तो आइए सुनिए कि कुछ और लिखूं या बस कर दूं। 2 लाइनें और इसके पहले कि जब लव या किसी रिलेशनशिप में आप होते हैं तो हर किसी से ही ह्यूमंस हैं, गलतियां होती हैं, तो वो जो गलतियां होती हैं एक लंबे समय के बाद हमें एहसास होता है कि कहीं हम गलत थे, कहीं वो गलत थे। तो उन्हीं सब बातों में एक बात ये भी होती है कि कई बार ये प्रूफ होता है कि हाँ तुम तो सही थे, वो गलत थे। तो वहीं पर ये बात आती है कि कुछ और लिखूं या बस कर दूं, सोचता हूँ सब तहस नहस कर दूं, जो तूने की क्या मैं भी वही खता कर दूं, कि तुम्हें पल भर ना लगा और मुझे उम्र लग जाएगी तुम्हें भुलाने के लिए, कि तुम्हें पल भर ना लगा मुझे उम्र लग जाएगी तुम्हें भुलाने के लिए, आंसू बचे कहाँ है छुपाने के लिए, लौट आओ ना तुम मुझे रुलाने के लिए। धन्यवाद।